सरकार के तरफ से उनका अच्छा ट्रीटमेंट हो जाए तो हमको खुशी होगी कि वो बच्चे अच्छे हो गया। आपका हमारे से क्या बात है जी बच्चे अपने घर के बच्चे हैं, आप सबको दर्द और ये वो फैक्ट्री भी बंद करा दी हमने तमिलनाडु से जहाँ से दवाई आई थी हमने कार्रवाई कराते हुए उस फैक्ट्री में बंद करने का बोला है और दोबारा ऐसी कोई घटना न हो इसके प्रबंधन भी कर दिए। आज तो कई लोगों ने हमने कार्रवाई की ऐसे कभी किसी भी वो जांच कर वो निकला वो किसी के पास उसने कैमरे का किसी के पास भी नहीं है, लेकिन तो बता दो तो लाना नहीं अच्छे से अच्छा रोजगार हमारे आप बहुत धन्यवाद कि आप लोग आए मोदी जी की काफ़ी मदद की मैंने इसके लिए तो इन्हें भी लेकर बहुत भी आभार है कि हम लोग की गाड़ी में हम लोग सब जी जी आप लोगों ने दिया इसके लिए बहुत बहुत आभार है। वो आपने फास्ट ट्रैक पे काम किए उसके लिए भी आपने पूरा क्या बहुत सहयोग रहा जी जी तो है आपका धन्यवाद है। बहुत सपोर्ट मिला, उनने भी हमको एप्स के लिए लेटर वगैरह लिखे थे, लेकिन आप लोगों ने हमारे सिविल अस्पताल में मशीनें तो सारी है लेकिन कहीं का कनेक्शन भी नहीं मिला सका तो आपका सर पूरा कर बिल्कुल सर एक संदेश बाद में